ये देखिए कितना बढ़िया अचार तैयार होता है सिर्फ 10 मिनट में। अगर आपके पास लहसुन छिला रखा हो तो आप इसे फटाफट तैयार करें। इतना टेस्टी, तीखा और मज़ेदार, बड़े से लेके बच्चों तक बहुत पसंद आता है। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है ये मज़ेदार सा लहसुन का अचार। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिल्पी और आज हम बनाएंगे लहसुन का अचार, वो भी इंस्टेंट। आप आज बनाएं आज ही खाएं, कुछ भी झंझट नहीं है। बहुत ही आसान रेसिपी, जल्दी बनने वाला और बहुत बहुत टेस्टी। तो आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान चाहिए होगा और इसको कैसे बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी लहसुन है छिला हुआ। तो ये करीब मेरे पास ऑलमोस्ट 1.5 कप लहसुन है। तो ऑलमोस्ट मैंने 300 ग्राम लहसुन को छीला था ये। तो इसमें से थोड़े जो बड़े बड़े पीसेस हैं लहसुन के, तो हम क्या करेंगे उसको थोड़ा स्लिट कर लेंगे। आप चाहे तो पूरे पूरे लहसुन का भी डाल सकते हैं, पर जो कुछ इस तरह के बड़े पीसेस हैं मैं इनको 2 हिस्सों में बांट दूंगी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारे लहसुन जो है उनको थोड़ा छोटा छोटा काट लिया है। और अब हम इनको थोड़ा वॉश करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैं इसमें पानी डाल दूंगी और इसको आप हाथ से अच्छे से रगड़ के वॉश कर लें। तो इससे जो छिलके हैं लहसुन के वो ऊपर आ जाएंगे, जितने भी बचे हुए छिलके इसमें रह गए थे। ये देखिए। और अब हम एक ये छन्नी लेंगे और सारा पानी अलग कर देंगे। ये देखिए हमने इस तरह से सारा पानी अलग कर दिया है लहसुन में से। और अब हम इनको सुखाएंगे। तो इसके लिए आप कोई भी इस तरह का कॉटन का कपड़ा ले लें। ये मैंने कॉटन की टॉवल ली हुई है और लहसुन को इस पे अच्छे से फैला दें। तो अगर आपको कुछ छिलके और दिख रहे हो तो उनको हटा दें। आप इसको अच्छे से फैला देंगे हम। आप इसको पंखे के नीचे रखिए आधे घंटे तक और 15 मिनट बाद एक बार हाथ से इसको चला दीजिए, जिससे कि जो नीचे वाला लहसुन है वो ऊपर आ जाए और ऊपर वाला नीचे। और हम इसको बिल्कुल ड्राई करेंगे अचार बनाने के पहले। तो ध्यान रखिएगा, लहसुन अचार बनाने के पहले बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। इसमें ज़रा सा भी मॉइस्चर या पानी नहीं होना चाहिए। अगर इसमें मॉइस्चर या पानी छूट जाएगा तो हमारा अचार ख़राब हो जाएगा। तो हम इसको करीब आधे घंटे के लिए पंखे के नीचे रख देंगे। ये देखिए हमारा लहसुन बिल्कुल ड्राई हो गया है और मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया है। तो बहुत ध्यान रखिए, आपका लहसुन बिल्कुल ड्राई होना चाहिए अचार बनाने के पहले। और आइए हम इसके लिए एक मसाला कूटते हैं। तो मसाले में हम यहाँ पे डालेंगे पीली सरसों। पीली सरसों है ये 1 टीस्पून। पीली सरसों से खटास अच्छी आती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल सरसों भी डाल सकते हैं। यहाँ पर है मेरे पास 2 टीस्पून भरकर सौंफ, 1 टीस्पून सादा वाला राई या सरसों और आधी टीस्पून मेथी दाना। मेथी दाना कम डालेंगे, कई बार मेथी दाना अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो अचार जो है वो कड़वा हो जाता है। और हम इसको दरदरा कूट लेंगे। इसको बहुत महीन ना करें, क्योंकि अगर मेथी को आप बहुत महीन कर देंगे तो उससे अचार में कड़वास आ जाती है। ये देखिए हमारा मसाला जो है वो दरदरा कूट कर तैयार है। अगर आप मिक्सी में भी पीसे तो ध्यान रखें इसको बहुत ज़्यादा महीन ना करें, नहीं तो ये जो मेथी है हमारे मसाले को कड़वा कर देगी। और आइए अब हम अचार बनाते हैं। यहाँ पर मैंने पैन को गरम किया है और अब मैं इसमें आधा कप के करीब तेल डालूँगी। तो ये मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर नॉर्मल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, पर मस्टर्ड ऑयल से जो अचार का टेस्ट है वो बहुत ही मज़ेदार आता है। और अब हमें इसे धुआं निकलने तक गर्म करना है। तो आप इस तेल को सेसमी ऑयल में भी बना सकते हैं। बहुत सारे लोगों को सेसमी ऑयल पसंद होता है, जिसे जिंजीली ऑयल भी कहते हैं। पर सरसों के तेल में जो उसका टेस्ट आता है वो सबसे बेस्ट आता है। तो अचार में से धुआं उठने लगा है, आपको शायद क्लिपिंग में दिखाई नहीं दे रहा होगा। इस टाइम पर मैं गैस को ऑफ कर दूंगी और तेल को ऑलमोस्ट ठंडा हो जाने दूंगी। और उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे और अचार बनाएंगे। तो देखिए तेल जो है वो ऑलमोस्ट ठंडा हो चुका है, लेकिन ये बिल्कुल ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा गर्म है। इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे अपना कुटा हुआ मसाला। इसको थोड़ा चला लेंगे। इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हींग। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ऐसा हल्के गरम तेल में जब आप मसाले डालते हैं तो हमें मेथी और सौंफ और राई को पहले से रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो तेल में ही हल्के से कुक हो जाते हैं। तो ये देखिए। और अब हम इसमें डाल देंगे अपना ड्राई लहसुन। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। तो यहाँ पर हमें इसको रोस्ट नहीं करना है, इसको भूनना नहीं है, बस हमने इसको हल्के गरम तेल में या फिर आप कह लें गुनगुने तेल में इसको डाला है।
और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक। तो हम इसमें करीब 2 से 3 टीस्पून भरकर नमक डालेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। और अब हम इसको बिल्कुल ठंडा करेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे विनेगर। और इसको मैं बताऊंगी कि इसको स्टोर किस तरह से करना है। ये देखिए अचार अब बिल्कुल ठंडा हो चुका है और एकदम तैयार है। इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे 1 टेबलस्पून वाइट विनेगर। विनेगर डालने से क्या होता है कि अचार में एक तो खट्टापन आ जाता है, ये प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है और हमारा अचार काफ़ी लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होता है। और अब हम इसको एक कंटेनर में भरेंगे। तो उसके पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि ये एक इस तरह के जो बैग्स आते हैं, वेजिटेबल रखने के जो बैग्स आते हैं, मैंने इनको काट लिया है और इसका इस तरह से एक पोर्शन निकाल लिया है जाली अचार को ढकने के लिए। और मैंने यहाँ पर इस तरह का एक कंटेनर लिया है, ग्लास कंटेनर। इसको बहुत अच्छे से मैंने धो के सुखा लिया था। और अब हम अचार को इसमें ट्रांसफ़र करेंगे। तो हम ये अचार इसमें भर देंगे। इस बर्नी में या फिर एक कांच के जार में अचार को भरा है, तो ये बहुत ही क्लीन रखें आप, बहुत ध्यान रखें कि जार बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका अचार जो है ख़राब हो जाएगा। तो आप क्या करें, इसको आप अब जो है इस तरह के जो एक जाली वाला कपड़ा आता है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था, हम इससे इसको कवर करेंगे और इस पर रबर बैंड चढ़ा देंगे। और अब हम इसको धूप दिखाएंगे 2 दिन तक बस मैक्सिमम। और आप इसको सिर्फ 1-1 घंटे के लिए धूप में रखें, बस, उससे ज़्यादा नहीं। और ये अचार बिल्कुल खाने के लिए तैयार हो जाएगा। तो आप इसको आज ही खा सकते हैं इनफैक्ट इस अचार को, और या फिर आप इसको कुछ दिन धूप में रख लें तब खाएं। अगर आप इसको बहुत ही लंबे टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप क्या करें कि इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है हमने, तो आपको क्या करना होगा, लंबे टाइम तक रखने के लिए आप थोड़ा सा तेल गरम करें और उसके बाद इस अचार में थोड़ा सा तेल भर दें। ठंडा होने के बाद तेल को गरम करें, ठंडा करें और उसके बाद अचार में भर दें। उससे तो ये अचार बहुत 1 से 2 साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इस अचार को पूड़ी के साथ खाएं, पराठों के साथ खाएं, एकदम चटपटा मज़ेदार अचार तैयार होता है सिर्फ 10 मिनट में, अगर लहसुन आपके पास छिला रखा हो। तो ज़रूर ट्राई करें एंड आई होप आपको ये बहुत पसंद आए। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।